हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे थे सड़क के किनारे जो गड्ढा था बहुत काफी गहरा, और इस जगह जो है ये मेन चौराहा है। यहाँ पे इस चौराहे पे जो है दिन और रात में जो है आने जाने वालों को बहुत ज्यादा काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था। तो दोस्तों हमने जो है यहाँ पे मिट्टी से ये गड्ढे को आड़ दिया अच्छी तरीके से। आप कोई भी जो है दिन में या रात में कोई दुर्घटना होने का कोई चांस नहीं है। तो दोस्तों हमारा काम अच्छा लगा हो तो शेयर फॉलो कमेंट जरूर करके जाए दोस्तों।